हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू एंजल्स रसोई। इस सीज़न में हमें अक्सर कफ एंड कोल्ड, फीवर जैसी प्रॉब्लम्स हो जाती है। मैं इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स बताऊंगी जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करते हैं। सबसे पहले एक पतीले में 2 गिलास पानी डालेंगे, फिर उसमें 1 पीस मुलेठी का डाल देंगे, फिर उसमें 1 चम्मच सौंफ और 7 दाने काली मिर्च साबुत के डालेंगे। अब गिलोय की स्टेम डालेंगे। जैसे कि आजकल हमें फ्रेश तुलसी नहीं मिल रही, उसके लिए हम ड्राई तुलसी भी डाल सकते हैं और साथ ही उसकी एक स्टेम भी धो के डाल लेंगे। फिर उसमें 1 टीस्पून हल्दी और 1 टीस्पून ग्राइंड करके अदरक डाल लेंगे, नहीं तो आप सौंठ भी डाल सकते हो। इसको स्लो फ्लेम पे तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये हाफ ना हो जाए। जब तक ये काढ़ा बन रहा है, इसके इंग्रेडिएंट्स के मैं आपको कुछ फ़ायदे बताना चाहती हूँ। गिलोय हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और स्ट्रेस को रिड्यूस करता है। तुलसी कफ एंड कोल्ड में बड़ी हेल्पफुल होती है और इरेगुलर पीरियड्स को रेगुलर करती है। अगर आपके पास मेथी और अजवाइन हो तो वो भी ऐड करो। ज़्यादा इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट के लिए हम इसमें ग्रीन टी भी डाल सकते हैं। हमारी दादी नानी के अकॉर्डिंग ये काली मिर्ची के 7 दाने रामबाण का काम करते हैं। गैस की प्रॉब्लम और इन्फेक्शन से हमें निजात दिलाते हैं और भूख बढ़ाते हैं। अब काढ़े को गरम गरम सर्व करो और मॉर्निंग इवनिंग ये काढ़ा आप अपनी डाइट में शामिल करो ताकि आपकी इम्यूनिटी बूस्टअप हो सके। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ बेल आइकन प्रेस करके ऑल प्रेस करो ताकि मेरी सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिले। सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक करना। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलना। नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। थैंक यू।